हे गाइस, मेरे में नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme Narzo 20, 20A एंड 20 Pro के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना नमस्कार यह वीडियो स्टार्ट करते, तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ओपन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेन्यू वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबीएल ओपन दिया आता है, तो आप क्लिक करिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ओपन दिया आता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिएगा, तो यहाँ पे आपको देखिए साउंड ऑन कीप्रेस ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो जैसे अपने फोन में देखिए आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में देखिए कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ पे देखिए आप यहाँ से देखिए कीबोर्ड का यहाँ से वॉल्यूम को कंट्रोल कर पाते, एडजस्ट कर पाते इसी तरीके से। अगर आप इसे डिसेबल करना चाहते कीबोर्ड साउंड को, तो इस प्रकार से आप इसे डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।